जी आसतु बनवा चिकेन पकोड़ा बनवाई एठारे मु चिकेन छोट छोट पीस नहीं पर ए कंचा लंका रसुण अदा को छेची पकेला लंका गुंड हलदी गुंड स्वाद अनुसार लुण चिकेन मसला गुंड फूड कलर खाइबा सोडा 2 चम्मच बेसन 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर पकेला ए लेंबू चिपी देछि अंडा को भांगी पकेला सब को मिसे आधा घंटा पर्यंत रखिदेवे आधा घंटा पर को गरम तेल डीप फ्राए करूँ किसी समय पर फ्राए है ओल्टे दिंतु जमीक चिकेनटा भल भाव में फ्राए हो प्लेट रे बाहर करके गरमा गरम खातु। वीडियो भल लगी चैनल को निश्चय सब्सक्राइब करेंगे।